हेलो गाइस, वेलकम टू इंडियन कार मोड्स। तो मेरी वॉक्सवैगन एमियो में एक इशू आ रहा है कि जब मैं स्टीयरिंग को टर्न करता हूँ तो मुझे एक आवाज़ आती है। तो चलिए सबसे पहले मैं वो आपको आवाज़ दिखाता हूँ, फिर इसको डायग्नोस करते हैं कि ये किस वजह से हो रही है एंड देन फिर हम इसको ठीक करेंगे। तो गाइस, टॉकिंग अबाउट द इशू, आप सुन सकते हो, एकदम साइलेंट में रहूँगा ताकि आपको आवाज़ सुनाई दे। तो गाइस, सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे इसके डायग्नोस की, इसकी वॉशिंग से। यस, वॉशिंग इसलिए क्योंकि रेन में काफ़ी गाड़ी चली है, तो होता क्या है कि कीचड़ लग जाता है जो उसके लोअर आर्म्स होते हैं या जॉइंट्स वगैरह में। तो कभी कभी वो भी फ्रिक्शन पैदा करता है और आवाज़ आती है। तो सबसे पहले हम वॉश करवा के चेक करेंगे कि इश्यूज जा रहा है या नहीं जा रहा है। अगर नहीं जा रहा है तो फर्दर हम इसको आगे चेक करवाएंगे। हेलो गाइस, तो वॉशिंग के बाद भी जो आवाज़ आ रही थी वो वैसे ही आ रही है। तो आगे हमने डायग्नोस किया और वॉशिंग के वक्त पता चला कि जो मेरा माउंट है, जिस पे सस्पेंशन माउंट होता है, वहाँ पे थोड़ा टियर है एंड वो स्टिफ हो गया है। मैं आपको दिखाता हूँ। तो गाइस, ये वाला जो मेरा माउंट है वो स्टिफ हो गया है और ये देखिए यहाँ पे थोड़ा टियर है, ये टूट गया है। तो मैंने अपने मैकेनिक को दिखाया, टेम्पररी उसने मुझे इसको ठीक करके दिया है। अब मैं बताता हूँ कि उसने ये कैसे ठीक किया। मैं इसको पहले अच्छे से फिट कर लेता हूँ। तो ये देखिए आफ्टर रिज़ल्ट। तो अभी के लिए ये इश्यू सॉल्व हो चुका है, बट इट्स नॉट द परमानेंट सॉल्यूशन। मैंने गया अपने गैरेज वाले को दिखाया, बट उसने साथ में को ये भी बताया कि दिस इज़ ड्यू टू योर बैड ड्राइविंग हैबिट एंड यस, इसमें मैं मेरी गलती एक्सेप्ट करता हूँ। मैं गाड़ी को थोड़ा रफ चलाता हूँ जिसकी वजह से ये हो सकता है। तो रही बात इसके परमानेंट सॉल्यूशन, तो इसके लिए उसने मुझे ये सजेस्ट किया कि अभी के लिए आप इसको चलाइए, अभी आवाज़ कोई नहीं आ रही, अभी एकदम ठीक काम कर रहा है। बट मेरे सस्पेंशन थोड़े वीक हो गए। मेरी जब नेक्स्ट सर्विस साइकिल आएगी और मैं अपनी गाड़ी को सर्विस में दूंगा, तब इसके दोनों साइड के माउंट्स प्लस स्टड्स को चेंज किया जाएगा और साथ ही में मेरा जो ये स्टीयरिंग है उसको भी सर्विस किया जाएगा। तो इससे जो सारे इशू है वो सॉल्व हो जाएंगे। तो गाइज, मैं आपको एक ही चीज़ सजेस्ट करूंगा कि आप अपनी गाड़ी को चलाएं तो ध्यान से चलाएं, उसको रफ ना चलाएं, बिकॉज ये हो सकता है आपके साथ भी एंड इट कैन लीड टू अ मोर एक्सपेंसिव कॉस्ट इन द फ्यूचर। तो थैंक यू गाइज फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर कीजिए एंड आप कमेंट करके अपनी कोई भी क्वेरी बताइए, मैं आपको हर एक क्वेश्चन के आंसर दूंगा। जय हिंद, वंदे मातरम।